नमस्कार। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं TDA2030 एम्पलीफायर मॉड्यूल और TDA7294 एम्पलीफायर मॉड्यूल के बीच के फ़र्क के बारे में। दोनों के बीच का ये कंपैरिजन वीडियो है। इस वीडियो में मैं आपको साउंड ट्रैक्स सुनाऊंगा और वहीं उन्हीं साउंड ट्रैक्स के ऊपर जो वीडियो आप देख रहे होगे वहाँ पर मैं लिखता जाऊंगा कि कौन सा वाला एम्पलीफायर मॉड्यूल का साउंड उस वक्त आप सुन रहे हो, जिससे कि आपको अंदाज़ा लगाने में आसानी हो सके कि कौन से वाले एम्पलीफायर मॉड्यूल की साउंड आपको पसंद आ रही है। तो अब देरी किस बात की है, फटाफट से पहन लीजिए अपने हेडफोन्स और उसके बाद कंटिन्यू कीजिए देखना इस वीडियो को। क्या दो कौड़ी की चाय बनाई, दो कौड़ी की चाय, चाय दो कौड़ी की चाय, चाय दो कौड़ी की दो कौड़ी की चाय, चाय दो कौड़ी की चाय, चाय चाय दो कौड़ी। क्या दो कौड़ी की चाय बनाई, दो कौड़ी की चाय, चाय दो कौड़ी की चाय, चाय दो कौड़ी की दो कौड़ी की चाय, चाय दो कौड़ी की चाय, चाय चाय
तो अब वैसे तो TDA2030 जो है हमारा एम्पलीफायर मॉड्यूल, वो तो है मोनो, और दूसरा जो है हमारा TDA7294 वो तो देखने में भी इतना बड़ा है, और उसके सामने जो दूसरा वाला TDA2030 है तो एकदम चींटी बराबर था। तो साउंड के मामले में क्या था, मेरे पर्सनल जो ओपिनियन है इन दोनों के बीच में वो ये है कि इन दोनों के बीच में कंपैरिजन करने से एक आइडिया ये मिल सकेगा कि एक 60 रुपये का एम्पलीफायर मॉड्यूल अगर हम लेते हैं तो वहाँ पर जो कंपोनेंट्स लगते हैं वो कितने कम होते हैं, कितनी क्वालिटी में डाउन होते हैं, और जो हमने TDA7294 का जो आउटपुट सुना उसका आउटपुट कितना ज़्यादा बेहतर था। मगर 10 गुना जो रेट है वो 10 गुने से भी ज़्यादा उसके रेट हैं। तो वहाँ पर क्या हो रहा है कि एम्पलीफायर चिप भी वहाँ 2 लग रही हैं, और उसमें पावर जो जा रही है इनपुट वो भी काफ़ी ज़्यादा जा रही है, और वहाँ हमें जो आउटपुट मिल रहा है वो भी काफ़ी लाउड आउटपुट मिल रहा है। तो समझने वाली बात यहाँ पर ये आती है कि जहाँ पर थोड़ा पैसा बढ़ता है तो वहाँ पर सिर्फ पैसा ही नहीं बढ़ता है, वहाँ पर हमारी साउंड की लाउडनेस भी इंप्रूव होती है। तो अगर हम ये सोच के चल रहे हैं कि भाई हमको सस्ते में कोई अच्छी चीज़ चाहिए, तो सस्ता कितना सस्ता वो हमें डिसाइड करना होगा, आपको डिसाइड करना होगा कि मुझे कितने सस्ते में क्या बनाना है। मुझे मेरे सुनने के लिए बनाना है कि बाज़ार में बेचने के लिए बनाना है। बाज़ार में बेचने के लिए बनाना है तो मुझे वो कौन से प्रोडक्ट्स में यूज़ करना है। पॉइंट ये है कि हमको पता होना चाहिए कि हमको कौन से एम्पलीफायर मॉड्यूल से कैसी साउंड आ रही है, उसको मैं कहाँ यूज़ करना है। तो वो आपको डिसाइड करना होगा कि आपको ये कहाँ यूज़ करके आपको क्या सिस्टम तैयार करना है। और सिर्फ एम्पलीफायर मॉड्यूल से ही सब कुछ नहीं हो जाता है, एक बेहतरीन स्पीकर भी हमें साथ में चाहिए होता है सुनने के लिए। अभी जो कंपैरिजन के लिए मैंने यहाँ पर स्पीकर्स का उपयोग किया था तो वो मेरे पास थे, इसलिए मैंने उनका यूज़ कर लिया। और इससे बेटर स्पीकर्स भी इस पर लगा सकते हैं, इससे बड़े स्पीकर्स लगा करके भी हम इस पर साउंड को सुन सकते हैं, इन दोनों ही एम्पलीफायर मॉड्यूल्स पे। लेकिन जो TDA2030 है वहाँ के लिए मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि कोई बड़ा स्पीकर वगैरह आप लगाएं, क्योंकि वहाँ पे आउटपुट उतना मिल नहीं पाएगा जितने की एक्सपेक्टेशंस हमें हो सकती है। इन दोनों के बीच के कंपैरिजन में जो मेन बात थी वो ये थी कि समझने वाली बात ज़्यादा थी, और डेफिनेटली दोनों का कोई कंपैरिजन इस तरह से तो बनता नहीं है कि भाई साउंड क्वालिटी किसकी बेहतर है, क्योंकि वो कोई प्राइस रेंज सिमिलर होना चाहिए, वॉटेज सिमिलर होना चाहिए, कुछ तो ऐसा होना चाहिए। बट मैंने एक समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से इस वीडियो को बनाने की कोशिश की कि साउंड क्वालिटी भी जो लोग सुनना चाह रहे होंगे इन्हें भी आइडिया लग जाएगा। फिलहाल यदि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आ गया हो तो नीचे जो लाइक का बटन लगा है उसे ज़रूर से ज़रूर दबा दीजिएगा, और यदि आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिलहाल मैं आप लोग से आज्ञा लेना चाहता हूँ। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।